भाजपा की हार के कारण तो वैसे बहुत सारे हैं बंगाल में, लेकिन कुछ कारण मैं बताना चाहूँगा आपको जो मुझे लगता है कि वो भी हैं। जैसे कि जब दिल्ली में हिंदू मारे जा रहे थे, हिंदुओं की हत्याएं चुन चुन कर हो रही थी, तो जिहादियों को भाजपा की दिल्ली पुलिस छूट दे रही थी और जिहादियों के आगे घुटने टेक रही थी और दिल्ली पुलिस हिंदुओं पर ही अत्याचार कर रही थी। जैसे कि जब दिल्ली में दंगे हुए तो हिंदुओं को ही फंसाने की पूरी साजिश रची जा रही थी और दिल्ली पुलिस जो कि भाजपा के अंतर्गत आती है उसने घुटने टेक दिए थे और जिहादियों के सामने गिड़गिड़ाने लग गई थी। तो उससे हिंदुओं का मनोबल जो कि बंगाल में थे उनका टूट गया था और उनको लगने लगा था कि जब दिल्ली में ही दिल्ली पुलिस जो भाजपा के अंदर आती है वह कुछ नहीं कर पा रही इन मुसलमानों का, जिहादियों का, तो बंगाल में अगर भाजपा आ भी गई तो उसकी पुलिस क्या कर लेगी। इसीलिए उसने डर के कारण ममता को वोट दे दिया और जिहादियों की हिम्मत बढ़ गई दिल्ली से ही। उन्हें पता था कि जब दिल्ली में ही हमारा कुछ नहीं हो सकता, दिल्ली पुलिस होने के बावजूद जो कि भाजपा के अंतर्गत काम करती है, तो बंगाल में भी अगर भाजपा आ गई तो कौन सी कुछ उखाड़ लेगी। इसीलिए उन्होंने खुल के जो बयानबाजी करनी थी वो करी। इसी कारण भाजपा हारी है अगर देखा जाए तो, क्योंकि हिंदुओं का मनोबल टूट गया था और जिहादियों का मनोबल बढ़ गया था। और ये सब इसलिए हुआ क्योंकि जब दिल्ली में हिंदुओं की मृत्यु हो रही थी, दंगे में हिंदुओं को मारा जा रहा था, पीटा जा रहा था, आग लगाई जा रही थी, तो केवल जिहादियों को पुलिस पकड़ के ले जा रही थी, उनका एनकाउंटर नहीं कर रही थी। अगर उसी टाइम पे दिल्ली पुलिस जिहादियों का एनकाउंटर कर देती और अपने यह छवि छोड़ती कि हाँ भाजपा के नेतृत्व में दिल्ली पुलिस काम करती है, तो बंगाल में भी तो बंगाल की जनता को यह भरोसा नहीं हो पाया कि बंगाल में भाजपा के आने के बाद भी वहाँ हिंदू लोगों की सुरक्षा जिहादियों से पुलिस कर पाएगी। इसी डर के कारण और असमंजस के कारण बंगाल के हिंदू वोट ममता को चले गए और भाजपा वहाँ पर हार गई। इसलिए समय रहते अगर दिल्ली पुलिस एनकाउंटर करती जिहादियों का तो बंगाल की जनता जो हिंदू है उनको बंगाल में भाजपा की पुलिस पर भी भरोसा हो जाता, पर ऐसा करने में भाजपा नाकाम रही, जिस कारण भाजपा को बंगाल में हार का मुंह देखना पड़ा। जय हिंद, वंदे मातरम।